क्या आपको भी दिन भर बार बार जमाई आती है? तो ये सिर्फ नींद की कमी नहीं। अगर बिना थके भी जमाई आ रही है तो बॉडी सिग्नल दे रही है। यह संकेत हो सकता है ऑक्सीजन की कमी, स्ट्रेस ओवरलोड, पुअर स्लीप क्वालिटी, लो एनर्जी लेवल, मोबाइल लेट नाइट चलाना और कम पानी पीना भी इसका बड़ा कारण है। कमेंट में यौन लिखे अगर आपको भी ऐसा होता है। वीडियो सेव करो यूजफुल हेल्थ सिग्नल के लिए। मेरे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और लोगों को शेयर करें। इंस्टाग्राम या फेसबुक पे देख रहे हैं तो फॉलो करना नहीं भूलें। थैंक यू वेरी मच।